हाय, मैं हूँ अभी ऋषिकेश में। बहुत ही प्यारी जगह है, बहुत ही खूबसूरत जगह है। अगर आप फोटोग्राफर हो, यू मस्ट विजिट दिस प्लेस। लेट मी शो यू द व्यू। थोड़ा पानी की तरफ जाते हैं। ओह, वैसे यहाँ पे घूमने के लिए काफ़ी जगह है। लक्ष्मण झूला, राम झूला, नीलकंठ, टेम्पल बहुत सारे हैं यहाँ पे शिव जी के। अगर आप शिव जी के भक्त हो ज़रूर यहाँ पे आना। वैसे पानी बहुत ठंडा है, बहुत ज़्यादा। उफ यार, ये रास्ता भी जितना इजी लग रहा है उतना है नहीं। आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाता हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ नीलकंठ, थोड़ा ट्रेक करूँगा, फिर बाद में मिलूँगा। बाय। घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही पता चला कि ऋषिकेश का जो रास्ता है जो पहाड़ों से होके जाता है वो सही नहीं है। तो जर्नी में आया थोड़ा ट्विस्ट। तो अभी ली है ब्लैक कलर की मशीन रेंट पे। लो आ गई ब्लैक कलर की मशीन, बुलेट क्लासिक फायर। यहाँ से हम लोग जाएंगे नीर वाटरफॉल। अभी हम जा रहे हैं नीर वाटरफॉल। काफ़ी हाइट पे है वैसे ये, पीछे तो देख ही सकते हो मेरे। तो छोटा सा ट्रैक करना है यहाँ पे। और मेरा भाई
और ये रहा वाटरफॉल। थोड़ा और ऊपर। गाड़ी ब्रेक ना लग रहा उतरने का वक्त आ गया है, तो अभी बस उतरते ही जाना है। यो, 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 मैं आग दिल में लगा दूंगा, कि पल में पिघल जाओगे। ये हंसी वादियाँ, ये खुला आसमां, इन ऊंचे पहाड़ों, जय महेशमती। जय महेशमती। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इसको लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो।